क्या आपको भी खांसी ने परेशान कर रखा है? चलो आज बताते हैं खांसी को तुरंत शांत करने के कुछ असरदार तरीके। नंबर 1, एक चम्मच शहद में थोड़ा अदरक का रस मिलाओ। दिन में 2 बार लो। खांसी हो या गला बैठा हो, तुरंत राहत मिलती है। नंबर 2, एक गिलास गुनगुने पानी में चुटकी भर नमक डालो। दिन में 2 से 3 बार गरारे करो। गले की खुजली गायब। नंबर 3, थोड़ा पानी गर्म करो, उसमें अजवाइन डालो और भांप लो। खांसी के साथ जमे बलगम को भी ढीला करता है। नंबर 4, 5 तुलसी की पत्तियां, 2 काली मिर्च और थोड़ा शहद, बस इम्यूनिटी बढ़ेगी और खांसी भागेगी। नंबर 5, पानी खूब पियो और पूरी नींद लो, क्योंकि बॉडी तभी ठीक होती है जब उसे आराम मिले।